मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हैदर बिला जरूरत की एक नवी वीडियो बन के जी तो चलो दोस्तों खुदा बरा उसके आगे हैदर बरावनी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों आज में जी वीडियो जी 640 ट्रैक्टर है और डोगर मशीन असली डोगर जी मियां चनू नी ये मशीन है और मॉडल है 2022। इसकी वर्किंग वीडियो दिखाने मजीद अगे ड्राइवर भाई इन्होंने भी गल करसा। सब तो पहले रिक्वेस्ट ही करसा कि जी दोस्तों पसंद अपना चैनल है साथ ज़रूर सब्सक्राइब करो और वीडियो पसंद आवे तो लाइक करना और कमेंट से इज़हार ज़रूर करना जी। मजीद कोई भी ऐसा सवाल हो सी तो कोशिश करसा कि उसका जवाब जोड़ा देने नहीं। तो हम गल करें जी भाई जेडे थ्रेशर चलाने पैन इन्होंने को इस मशीन के बारे पूछने और ट्रैक्टर के बारे भी पूछने हैं कि डीजल कितना खाना पड़ा या कणक की पोजीशन है, सारी गल बात इन्होंने भाईजान क्या हाल है? अपना नाम दसो ना। आसिफ रहमान है। आसिफ रहमान और केड़ा ग्रां केड़ा? नककहूर। अच्छा भाईजान दसो ट्रैक्टर 640 जी इस वक्त कितना डीजल खाना पाया घंटे ने? घंटे में जो 10 लीटर ट्रैक्टर डीजल खाना था। अच्छा 10 लीटर। जी 10 लीटर। अच्छा 10 लीटर खाने की वजह कणका गिलियां? जी कणका थोड़ी मोटी गिलियां इस वजह। अच्छा जी ठीक है। ये जी वो कणक भाई करेने पे जी जी ये कितने दिन हो गए कटाई हुई भाई? ये 30 दिन। अच्छा 30 दिन। अच्छा और दोस्तों मैं ये देखना पाया कि कणक वाकई काफ़ी गिली क्योंकि कणक भी माशाल्लाह बड़ी सेहतमंद है तो जो थलो नाड़ है कणक ना वो बिल्कुल कड़कने की पोजीशन नहीं है। अच्छा तो दूसरा ये भाईजान है डोगर की मशीन 2022 मॉडल है। 2022 इसकी कारकर्दगी कैसी? ये अच्छी कारकर्दगी। अच्छा जी जी अच्छी। बाकी मशीनों ना जी अच्छी सड़कों के लिए बनी हुई है उसको भी अच्छी। उसको भी अच्छी। अच्छा इसकी एवरेज घंटे कितनी की देनी पई दाने जरा एवरेज है कितनी देनी पई घंटे कितने दाने निकल जाने? घंटे जो ये तो विज्ञान जमीन दी है ना आमदन जितनी मिसाल हो सी चंगा फसल हो सी तो चंगे दाने निकलो सन, माड़ा फसल हो सी तो माड़े दाने निकलो। एक घंटे ने जी एक घंटा अगर मशीन चले जी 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 तो तकरीबन कितने दाने निकल आने? 20 मन 25 मन 30 मन कितने? तकरीबन 30 तो 35 मन दाने निकल 40 किलो। जी जी 40। अच्छा 30 तो 35 मन जी ठीक होगा। तो और किसी इस मशीन में कोई जेड़ा कोई ऐसी नुक्स है या कोई ऐसी कोई गल है तो उनके तरह शेयर करो। वो नहीं ऐसी है जी अच्छी यानी कि 100%। जी बिल्कुल। अच्छा तो ये गल दोस्तों सुनी दोस्तों कि 100% इन मुतफिकन कि इस पिछले साल ही कुछ मशीन की दी जी इस कोई नुकसान नहीं कुछ भी नहीं कख भी नहीं। अच्छा यानी कि इसका कोई मरम्मत नहीं कुछ भी नहीं करा बेल्ट भी बदली नहीं करा। अच्छा बेल्ट भी मतलब हालत जानवर की जानवर और पिछले साल कितनी तो सही मशीन चलाई? तकरीबन सारो 150-200 घंटा चलाई। 200 घंटा। अच्छा और ये ट्रैक्टर केड़ा मॉडल है? ट्रैक्टर 15 मॉडल। 15 मॉडल। अच्छा तो क्या ही दोस्तों दसो भाई इस मशीनों में आके छोटा ट्रैक्टर 480 या हाल ही कामयाब है कि नहीं? कामयाब है सही पर नहीं का नहीं का। अच्छा मतलब इस मशीनों वास्ते ट्रैक्टर 640 अच्छा जी अच्छा भाई ऐसा 640 का जो निकाल है वो छोटा तो कोई गल वो तो गाड़ी का 4 सिलेंडर है ताकत है। ठीक हो गया उन जैसे तो सफाई की थी छोटा ट्रैक्टर भी सबसे पाया जी पाया पर वो इनकी जड़ा है भी ने। अच्छा ये आ रही नहीं ठीक है यानी कि निकासी जी कम है जी कम। अच्छा ठीक है तो ये गलबात दोस्तों ना शेयर की जी और मजीद कोई तुम पैगाम देना चाहो दोस्तों के क्या दोस्तों मशीन डोगर में देनी चाहिए या कोई और मशीन बहुत चीज़ ऐसी ऐसी इस्तेमाल करना डोगर आड़ी अच्छी बची। अच्छा जी ठीक है। अच्छा एक गल मैं दोस्तों ना शेयर कर देव जी कि 22 मॉडल मशीन है कि दोस्तों मैं दसा और ये असल जी डोगर है मियां चनू नी वो है ठीक है जी 4 डोगर उसे ना तो चलनी भी हैं जी डोगर एग्रो किसान दोस्त रहमतुल्लाह डोगर और ये असल डोगर गालबन तारिक नाम है जी उन्होंने डोगर है और जो मेन एक कंपनी का नाम है डोगर उसके ना तो ही चलनी पई तो बहुत बड़ी फर्म है उत्थे ही वो काम पे करेगी वो मशीन है जी। और माशाल्लाह मैं पिछले साल भी एक उस तरह वीडियो शेयर की थी बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस है। मैं खुद भी एक अपनी गंदा मसा इस शो निकलाई तो बड़ा अच्छा रिजल्ट है और भी माशाल्लाह बड़ी अच्छी चलनी पई
ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਜੀ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਡਰਾਈਵਰ भाई है इसकी भी गल दोस्तों ਨਾਲ शेयर की मजीद इंशाल्लाह कोई नेक्स्ट और कोई वीडियो खुश कणका भी इसकी दसा ते मजीद परफॉर्मेंस इसकी कैसी ते हुण इत्थे तुसां मेरा मंगना जी इजाजत रिक्वेस्ट ये करना कि जो चैनल इसका ज़रूर सब्सक्राइब करो और वीडियो लाइक करना शेयर करना दोस्तों अल्लाह हाफिज़ जी पाकिस्तान जिंदाबाद ते अगे क्लिप और देने की मशीन के वर्किंग थोड़ी जी वीडियो दोस्तों और शेयर करें गड्डी न खोलो गड्डी न खोलो गड्डी तो साई खड़कावना
इनके तो करता हो दोस्त देख रहे हैं जी कि कणक बिल्कुल गिली और माशाल्लाह अच्छी पोजीशन है मशीन में।